आंसर। यस यस सर, जस्ट ना सर, जस्ट ना। ओके, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच एवरीवन फॉर कमिंग टू टुडेज सेशन हियर। आवर रिसोर्स पर्सन डॉक्टर मोहम्मद आजम खान इज हियर। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर मोहम्मद आजम खान बिफोर। वी आर ऑनर्ड Ladies and gentlemen, we are honored to introduce Dr. Mohammad Azam Khan, a distinguished resource person for our upcoming workshop. Dr. Khan is the renowned scholar in field of statistics and operations research, currently serving as an assistant professor in Department of Statistics and Operations Research at Aligarh Muslim University. Dr. Khan's academic journey began at AMU, where he pursued his master's degree in statistics and received the prestigious merit scholarship in recognition of the outstanding academic performance. His passion for the research led him to embark on the PhD journey, which he successfully completed in 2016. This marks the beginning of his illustrious career in academic research. After the earning his doctorate, Dr. Azam contributed his expertise to the academic world by the taking on the role of the research officer at the Jaipuria Institute of Management in Lucknow from June 2017 to July 2018. During this period, he continues to expand his research horizons and collaborate with the following scholars. Currently, Dr. Khan is an esteemed faculty member at the AMU, where he imparts knowledge and guidance to the next generation of the statisticians and researchers. His research interests primarily revolve around the order statistics records and generalized order statistics, making him a leading authority in this domain. Notably, Dr. Khan's research contributions have found their ways into the global academic landscape, with 25 of his research papers published in prestigious national journals. Dr. Khan's dedication to the field of statistics and operations research is further underscored by his active participation in various international and national conferences in India, where he has presented his cutting-edge research findings. His willingness to engage with the academic community and share his insight make him an invaluable resource person for our workshop. We are privileged to have Dr. Azam Khan join us, an expert resource person for this workshop, and we look forward to benefiting from his wealth and knowledge and experience in the field of studying operational research. In his presence, undoubtedly enrich our learning experience and contribute to the success of events. On 1 week national work, we are conducting 1 week national workshop on advances in research methodology. On 2 days topic, we will discuss about the innovation survey design administrative for the comprehensive data collection by Dr. Azam Khan. Now I requested our the resource person kindly enlighten us and start this lecture on topic innovations in survey design and administration for the administrations of comprehensive data collection by the data collection. So thank you very much, sir. Sir, over to you, sir. Thank you, sir. Am I audible? आवाज आ रही है? Yes, sir. Okay.
Kindly give me permission for the sharing of screen. Yes, Rafiq Saab. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Please give me permission to share the Yes, I screen. have already given, sir. You. Yes, Actually, sir. it shows disabled participant screen sharing. No, sir. I have already given to you, sir. Check it. Check it. Again. Sir, you are logging in through ID. No, no, I just log in with one ID. Just a minute, sir. Yes, sir. Just wait. It is seems that it is enabled. Like No, sir, actually I have given to you see it again. from my side, it seems that there is a disabled disabled. Now it's okay. Now it's okay. Fine. Okay. So screen is visible, everyone. Yes, Mr. Rafiq, screen is visible. Sir, yes, sir. Yes, Okay, sir. thank you. So Seriously. thank you, everyone. Thank you, Mr. Rafiq, to give me an opportunity to deliver a talk on innovations in survey designs and administration for comprehensive data collection. It is the most important part in research methodology, because when you are start to conduct the research, when you start the conduct any survey, it is the most important part of your research that what is the sample size should be, what is the sampling technique we adopt, which type of population we have, which type of sample we have. So it is the major part of your research. So in these aspects, we should start with the with this lecture. So the first thing is that the screen is visible. My PPT is visible. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So the first thing is statistics is a science of learning from data. Sir, So enlarge, sir, enlarge your screens. screen actually. Yes. Yeah, it's fine. That is a button, sir. Is. It's fine. Not is fine, sir. Actually, the just two is minutes. not. Actually, I shared the PDF version. So wait, I will share the. What about this one? It's fine. No. Sir, this is the your right hand. You go to the setting, and after this is button. Whenever you push up this button, actually, yeah, this one. Now it's fine. Sir. Yes, yes. No, Okay. yes, yeah. Now it's fine. Okay. Now it's so fine. Statistics is a science of learning from data. So first thing is data, then statistics and information. So what is information? Information that is to be communicated. Means without data, your information is useless. When you say anyone without any evidence, that means it is nothing. When you show the data with, you show any information with data, that is most valuable thing. So statistics is a science of learning from data. And what is data? Data is an organized information. It can be numbers, words, measurement, observation, even just descriptions of things. So data is very important. So once you collect any information, that is data play an important role. So it justified your information. So there are two types of data, that is qualitative data and quantitative data. Qualitative data means the data deals with the quality, and quantitative data means one who deals with the
quantitative. Quantitative data, there are two types of quantitative data. What are the quantitative data and what are qualitative data? Qualitative data are two types, or maybe say that there are two types of scale belongs to the qualitative data. The one is nominal and the other is ordinal. What is nominal data or nominal scale? Somewhere it is nominal data or nominal scale, both are same things. So nominal and ordinal both are belongs to qualitative data. Nominal data means a type of categorical data in which objects fall into unordered categories, like aapke data mein, in your survey data, in your questionnaire, demographic data are there. Like you ask, what is your gender, male and female, it is nominal. If you are talking about nationality of your any respondent, so Indian, American, Chinese, so this is the nominal data. Basically, nominal data talks about the naming, labeling, as far as name concerned. Nominal means that is labeling of data. Education, if you have any survey in your survey that you ask someone that what is your education, you are educated or uneducated, you belongs to which family income group, high income, middle class income or low income, hair color, brown, black. So this is the example of nominal data. And ordinal data or ordinal scale generally deals with order data, a type of categorical data in which order is important. Like that is most important example is your, like you give the, when you buy or purchase anything online like Amazon or Flipkart, and he said, please sir, give me the star rating, and the rating is in ordered form. So which type of ordered means? One star means you are very dissatisfied, second star means satisfied, and last star, five star, means you are strongly agree or you are strongly satisfied. So you are giving five orders. So there is an ordering of data, means class of degree, first position, second position, third position. So this is the ordering of data. Level of happiness, very happy, unhappy, unhappy, okay, very happy, or Likert scale. Likert scale, generally all researchers use the Likert scale, means first one is strongly disagree, second one is disagree, third one is can't say, fourth one is agree, and the last one is strongly agree. So this is the ordered data. So this is the example of ordered means ordinal data. And what is quantitative data? As far as name, the objects being studied are measured based on some quantities. Like there are two types. What are the two types of scales are there? That is interval scale and ratio scale. What is interval scale? Interval scales are numeric scales in which both the order and the exact differences between the values are considered. Generally, what is the example of interval scale? Interval scales having an absolute zero means, absolute zero means, for example, zero degree means zero ka matlab yahan par ek meaning hoga, meaningful zero hoga. 0 degree temperature example, ek jo important example hai interval scale ka, zero suppose kariye temperature. Zero means aap ye nahi keh sakte ki aaj temperature zero hai. Zero matlab ye nahi hoga ki aaj koi temperature nahi hai, don't have any temperature. नहीं, zero means having value, having a value. उसकी एक value है, zero temperature, बहुत ठंडी होती है normal. और ratio scale simply that is means meaningful zero means आप ये कह सकते हैं कि meaningful zero, like zero means nothing. Like a ratio scale have all the properties of an interval scale, but ratio data on the ratio scale has the measurable intervals. जैसे एग्जाम्पल आप ले लीजिए इनकम मनी, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट मनी, मनी को अगर हम रेशियो स्केल का एग्जाम्पल मनी कंसीडर करें, दैट मींस यू डोंट हैव एनी रुपी. जीरो मनी मींस जीरो रुपी, जीरो हाइट मींस जीरो हाइट, कोई हाइट नहीं है, यानी जीरो मींस जीरो हो गया, आपके पास कोई वैल्यू नहीं है, यूजलेस. तो इसको आप एग्जाम्पल, सॉरी योर स्लाइड इज नॉट मूविंग. Actually, I'm not moving the slide. You okay. Just you saw the types of data, na? Types yes. of data and sources of data yes. show ho raha hai. Actually, मैं उसके parts बता रहा हूँ बस. हाँ, discuss कर रहा हूँ. अभी मैंने move नहीं किया slides. Sir, camera थोड़ा सही कर लिया आपका, फिर थोड़ा सही. Okay, now it's fine. Yes. Okay,
So quantitative data are of two types. The one is the ratio scale, and the other one is interval scale. So interval scale example is temperature, zero temperature. Zero means absolute zero. Interval scale data having no absolute zero. So what is the meaning of interval scale? 0 degree temperature. 0 degree temperature, that doesn't means there is no temperature. Means having a temperature. Zero means by winter hoti hai, to 0 degree chilled hota hai hamare paas temperature. So this is the example of interval scale. And what about ratio scale? Ratio scale means example consider karein. Zero aapko you have zero money, means aapke paas koi paisa nahi hai. Zero means zero. Temperature height ki baat karein, zero height, koi height nahi hai. Weight karein, zero marks karein, to koi zero means zero ho gaya, aapke paas nothing, kuch nahi reh jayega. To this is the example of quantitative data in ratio scale and interval scale. Next thing is, what is the sources of data? This is the most important part of the data. What are the sources of data from you collect your data? The primary data and the secondary data. Primary data, what is the meaning of primary data? Primary data generally deals means you are collecting your data directly from the source. That is one to one. Aap gaye, usse aapne data collect kiya. So directly you collect the data directly from the source. That is your primary data. यानी आप किसी के पास सर्वे डायरेक्टली गए, किसी रिस्पोंडेंट के पास, आपने उससे इंफॉर्मेशन नोट करी और उससे डेटा कलेक्ट किया, उससे पूछा आप कहाँ बिलोंग करते हैं, आपकी सैलरी क्या है. जैसे हम लोग सेंसस करते हैं, सेंसस करते हैं और उसमें हम जाते हैं घर, होम टू होम, और उनसे उसकी तमाम इंफॉर्मेशन लेते हैं, सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं. दैट इज योर प्राइमरी डेटा. एंड वॉट इज योर सेकेंडरी डेटा? सेकेंडरी डेटा दैट इज कमिंग फ्रॉम any other source, not directly from the source. Means जब census complete हो जाता है और हम site से उस data को use करते हैं download करके, that is your secondary data. Secondary data generally example हम कह सकते हैं news, news agencies, newspapers. This is your secondary data because you are not present at that directly from the source. Collect data from the directly from the source. So this is your secondary data. So secondary data, there is a difference between primary data and secondary data. So sometimes we are basically, mostly we are dealing with secondary data. Or jab hum survey karte hain mail ke through or directly, to ye aapka primary data or secondary data. Primary data one to one collect kar lete hain, that is your primary data. Aur kisi directly hum net se ya kisi ke through already published data hota hai, to hum wo data ko hum secondary data kehte hain. Next thing, next is method of collecting data. There are many methods used to collect or obtain data for statistical analysis. Basically, there are three types of most popular methods. The one is census survey, the second one is sample survey, and the third one is experiment. So what is census survey? As far as census survey means, there is a complete enumeration. In census survey, the information is collected from each and every unit of the population. Means you are considering each and every member of the population. And like in census, you consider each household, each unit of your country. That is your census survey. But in sample survey, the information are collected from only few units of the population and not from all the units which is present in the population. Because it is based on sample. So what is sample? Sample is a part of the population from which we draw conclusion regarding the population. So sample ke basis par aap inference draw karte hain ki population kaisi hogi. And experiment, the third method is experiment. What is experiment? That is you conduct or you perform anything, any experiment and generate the data. Like in physics, you conduct any experiment and read the readings and note the readings. That is also the part of the method to collect your data. So survey collects information about a well-defined population. So census survey and sample survey, there are two major parts of survey. And when you are considering complete enumeration of your population, that is your census survey. And when you consider the part of the population and just
draw the inference regarding the population, draw the inference on the basis of sample and draw the conclusion regarding the population. That is your sample survey. What is the process of your survey? What is the process behind how to conduct the survey? What will be your process? The first thing is objective of the study. The second thing is survey design. The next part is data collection, then data editing, non-response correction, analysis, and publication. This is the whole process of any survey. So the first important part is objective of the study. Objective of your study is the most important part of your survey. Why it is important? Because I saw that many times they make the survey, they make the questionnaire, और हम देखते हैं जब उनसे हम पूछते हैं what is your objective, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो वो क्लियर नहीं बता पाते हैं. और इसी चीज को जब वो questionnaire आप बनाते हैं, questionnaire आप फ्रेम करते हैं, तो देखते हैं कि देयर इज अ रेपिटेशन इन द क्वेश्चन. क्वेश्चंस में रेपिटेशन मिल जाते हैं, क्वेश्चंस में एम्बिग्विटी होती है, एक ही चीज को बार बार रिपीट किया जाता है, क्वेश्चंस आपका लार्ज हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है. और जब क्वेश्चन आयर आपका लार्ज हो जाएंगे, क्वेश्चंस आपके सर्वे में, तो क्या होता है, साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है और रिस्पॉन्डेंट हेजिटेट करता है. इट इज डिफिकल्ट टू गिव ऑल द आंसर विद इन अ गिवन टाइम. तो जब आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर होगा, तभी ये बेसिकली स्टार्टिंग से जब आप देखें ऑब्जेक्टिव या हाइपोथेसिस कह दें, तो ऑब्जेक्टिव अगर क्लियर है, दैट मींस तभी आप कह सकते हैं कि जो इसका इंपैक्ट आपके क्वेश्चनायर पे भी पड़ेगा. और देखेंगे क्वेश्चंस में रिलेटिविटी तो होगी, कनेक्टिविटी और क्वेश्चंस लिमिटेड हो जाएंगे. और आपको पूरा ऑब्जेक्टिव अगर क्लियर होगा तो बेस्ट होगा, तभी आप बेटर टेक्निक इंप्लीमेंट कर पाएंगे. तो ये मोस्टली देखा गया है और मैंने भी अज्यूम किया है, कई लोग जब आते हैं हमारे पास तो ये मैंने देखा है कि उनका ऑब्जेक्टिव क्लियर नहीं होता है. और बार बार मैं हम पूछते हैं उनसे कि ऑब्जेक्टिव क्या है, वो टेक्निक तो कहते हैं कि टेक्निक लगा दीजिए, लेकिन जब मैं पूछता हूँ ऑब्जेक्टिव क्या है तो प्रॉपर बता नहीं पाते. तो ऑब्जेक्टिव आपका क्वेश्चनायर फ्रेम करने से पहले ही आप ऑब्जेक्टिव अपना क्लियर कर लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. द नेक्स्ट थिंग इज सर्वे डिजाइन. सर्वे डिजाइन मीन्स सर्वे डिजाइनिंग, आपको किस तरह से क्वेश्चन अपने कलेक्ट करने हैं, डेटा किस तरह कलेक्ट करना है सर्वे डिजाइन में, किस तरह से होगा सर्वे डिजाइन, प्रॉपर फ्रेमिंग आपकी जो है, पॉपुलेशन किस तरह की होगा, सैंपलिंग सैंपल हमें कलेक्ट करना है, किस तरह से हम कलेक्ट करेंगे, तो डेटा कलेक्शन क्या प्रॉपर एक एस्पेक्ट होगा. तो ये सारी चीजें हमारे पास निकल के आती है. क्वेश्चन आयर डिजाइन देखें, क्वेश्चन आयर डिजाइन over the years a lot of thoughts has been put into the science of design of survey questions. Key designs principle are keep the questionnaires as short as possible. To ye jo first part hai ye bahut important hai, aur maine first part se hi aapko bataya ki jab when your objective is clear, then definitely there should be not be the repetition in the questions. To questions mein repetitions nahi honge jab aapka objective clear hoga. आज शॉर्ट सिंपल एंड क्लियरली वर्डेड क्वेश्चंस. आप क्वेश्चंस एकदम वन लाइनर पूछिए और उनको एक बार में ही समझ में आ जाए, क्योंकि अगर एक बार में क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो वो प्रॉपर आंसर नहीं दे पाते. स्टार्ट विद डेमोग्राफिक क्वेश्चंस टू हेल्प रिस्पोंडेंट गेट स्टार्टेड कंफर्टेबली. मीन्स आप स्टार्ट कीजिए डेमोग्राफिक क्वेश्चन से. डेमोग्राफिक क्वेश्चन मीन्स व्हाट इज योर नेम, जेंडर, एंड what is your from where you belong, and what is income of your group, so of your family. So this is the demographic questions. To usse wo comfortable rehte hain. Start aap ekdam se questions se mat start kijiye. Aap ek brief data lijiye ki aapki education kitni hai, gender pooch lijiye. To yahan se jab aap start karte hain to zyada better hota hai. Use dichotomous yes or no and multiple choice questions. Means yes or no में आप questions पूछ सकते हैं, आप Likert scale में questions put up कर सकते हैं. Use open-ended questions cautiously, क्योंकि open-ended questions में ज्यादातर chances होते हैं कि clear answer हमें नहीं मिल पाते. Avoid using leading questions. Leading questions means suppose करिए कि हम ऐसे questions put up कर रहे हैं उनसे कि आप इस वक्त कहां पर हैं,
तो वो नहीं बताना चाह रहे हैं, हेजिटेट कर रहे हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस लीडिंग क्वेश्चन से हमें अवॉइड करना चाहिए अपने क्वेश्चन आयर में। प्री टेस्ट अ क्वेश्चन आयर ऑन अ स्मॉल नंबर ऑफ पीपल, तो और क्वेश्चन आयर बेटर है इम्प्लीमेंट करने से पहले आप एक स्मॉल नंबर पर उसको टेस्ट कर लें, किसी स्मॉल पॉपुलेशन 30 लोगों पे 40 लोगों पर एक बार टेस्ट करके देख लें कि रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है, देन यू इंप्लीमेंट क्वेश्चन आयर ऑन योर सैंपल्स। थिंक द अबाउट द वे यू इंटेंड टू यूज द कलेक्ट डेटा वेन प्रिपेयरिंग द क्वेश्चन आयर, और किस तरह से हमें डेटा कलेक्ट करना है ये हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा। यानी क्वेश्चन आयर डिजाइन के बाद, सर्वे डिजाइन के बाद नेक्स्ट पार्ट हमारा आता है कि किस तरह से हमें क्वेश्चन आयर कलेक्ट करना है ये हमें माइंड में क्लियर होना चाहिए, क्योंकि डिफरेंट टेक्निक्स हैं हमारे पास। अब तो फेस टू फेस इंटरव्यू और टेलीफोनिक इंटरव्यू और मेल इंटरव्यू, दीज आर दी एस्पेक्ट ऑफ योर सर्वे क्वेश्चन आयर, मीन्स हाउ टू कलेक्ट योर डेटा। सो सर्वेज में भी एडमिनिस्टर्ड इन अ वराइटी ऑफ वेज। तो डेटा, अगर हम बात करें कि डेटा किस तरह कलेक्ट करेंगे, ये जो मेजर मेथड्स होते हैं वो हैं, दैट मेथड्स आर फेस टू फेस इंटरव्यू, टेलीफोन इंटरव्यू एंड मेल इंटरव्यू। द फर्स्ट थिंग इज फेस टू फेस इंटरव्यू। फेस टू फेस इंटरव्यू मीन्स यू जस्ट गो टू द रिस्पॉन्डेंट एंड आस्क अबाउट देयर ओपिनियन ऑन द फॉलोइंग क्वेश्चंस। सो फेस टू फेस इंटरव्यू बेस्ट होता है जब आप जाते हैं उससे, आप वन टू वन पूछते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ जाती है जनरली फेस टू फेस इंटरव्यू में, कि फेस टू फेस इंटरव्यू में हमें प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि समटाइम्स जब रिस्पॉन्डेंट्स हमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसमें वो हेजिटेट करता है, प्रॉपर आंसर देने में उसे हेजिटेशन होती है। तो जनरली एक ड्रॉबैक ये है कि फेस टू फेस इंटरव्यू में जब लेंथी क्वेश्चंस हो जाते हैं तो वो साइकोलॉजिकली थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाता है, जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं दे पाता है। और एक और रीजन ये है कि कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया कि फेस टू फेस आप उससे गए उसके पास और क्वेश्चन लेना चाह, रिस्पॉन्स लेना चाह, कुछ ऐसा क्वेश्चन है जो वो आंसर नहीं करना चाह रहा है, तो वो हेजिटेट करता और आपको उसका रिस्पॉन्स नहीं देता है। द नेक्स्ट मेथड इज टेलीफोन इंटरव्यू। टेलीफोन इंटरव्यू इट्स ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर डेटा कलेक्शन मेथड। टेलीफोन इंटरव्यू में आप कॉल करते हैं और इससे उसका रिस्पॉन्स नोट डाउन करते हैं, बट द प्रॉब्लम इज ऑल्सो दैट योर डेटा फ्रेम शुड बी अप टू डेटेड। डेटा फ्रेम मीन्स जहां आप जा रहे हैं, जिससे बात करना चाह रहे हैं, उसका एटलीस्ट टेलीफोन नंबर हो। डेटा फ्रेम यानी सैम्पलिंग फ्रेम में जो इसकी इंफॉर्मेशन है, प्रॉब्लम क्या है, कभी कदार हमारे पास जो सैंपल्स हैं उनकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होता, यानी सैम्पलिंग फ्रेम हमारे पास अप टू डेट नहीं होता है। और किसी भी सर्वे का जब आप डेटा कलेक्शन करने जा रहे हैं, द इंपॉर्टेंट थिंग योर सैम्पलिंग फ्रेम शुड बी अप टू डेट। सैम्पलिंग फ्रेम अगर अप टू डेट नहीं है तो प्रॉब्लम होगा। सपोज करिए कोई ऐसा घर निकल आया उसका एड्रेस सही नहीं है फेस टू फेस इंटरव्यू में, तो प्रॉब्लम क्या होगी कि आप उसके घर गए, आप ढूंढते फिर रहे हैं कि भाई वो कहाँ है। एंड टेलीफोन इंटरव्यू में सेम, उसका नंबर अप टू डेट नहीं है तो प्रॉब्लम आएगी। तो टेलीफोन इंटरव्यू में इस तरह की प्रॉब्लम होती है कि टेलीफोन डायरेक्टरी या तो अप टू डेट हो और वो सही इंफॉर्मेशन जो हमें प्रोवाइड कर रहा है वो सही होनी चाहिए। और टेलीफोन इंटरव्यू के कंपेयर में अगर आप बात करें फेस टू फेस में, तो जिस क्वेश्चन को हम कह रहे हैं कि टेलीफोन के थ्रू फेस टू फेस में वो क्वेश्चन कुछ ऐसा क्वेश्चन आपने पुटअप कर लिया, मेल और फीमेल और कोई भी जेंडर हो सकता है, जिससे वो हेजिटेट कर रहा है आपके फेस टू फेस देने में क्वेश्चन, आपका रिस्पॉन्ड करने में, हो सकता है टेलीफोनिक इंटरव्यू में वो आपको इजिली वो कन्वे कर पाए अपना मैसेज, आसानी से रिस्पॉन्स कर पाए, तो ये एक बेटर ऑप्शन होता है टेलीफोनिक इंटरव्यू। बट द प्रॉब्लम इज दैट नंबर शुड बी अप टू डेट, नंबर अप टू डेट होना चाहिए, अदरवाइज यहाँ पर हम प्रॉब्लम फेस करते हैं। मेल इंटरव्यू जनरली आपने देखा कोविड टाइम्स में और अब बहुत वाइडली ब्रॉडली यूज हो रहा है, बहुत से लोग मेल के थ्रू अपना क्वेश्चन आयर सेंड कर देते हैं और कहते हैं कि प्लीज रिस्पॉन्ड द फॉलोइंग क्वेश्चन आयर्स, बट द प्रॉब्लम इज दैट इट इज डिफिकल्ट टू कलेक्ट द डेटा थ्रू मेल इंटरव्यू, बिकॉज आई सॉ दैट दे सेंड मैनी टाइम्स एंड डिफिकल्ट टू गेट द प्रॉपर रिस्पॉन्स। सो अगर सेंड करते हैं हार्डली 300-400 लोगों को मेल, तो डिफिकल्ट बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल से वो 100 करीब कलेक्ट हो पाते हैं, या कह दें कि प्रॉब्लम हो जाती है। तो मेल इंटरव्यू में एक चैलेंजेस हैं कि वो जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं करते, रिस्पॉन्स नहीं आता है। तो लोगों का आता है लेकिन
भाई अगर हम बात करें ऑनेस्टली तो बहुत बहुत ही कम रिस्पॉन्स हमें मिल पाता है मेल इंटरव्यू के थ्रू। सो दिस इज द दीज आर दी वाइडली यूज मेथड्स टू कलेक्ट योर डेटा थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरव्यूज। द नेक्स्ट थिंग इज सैम्पलिंग, हाउ टू कलेक्ट, व्हाट आर द मेथड ऑफ सैम्पलिंग टू कलेक्ट योर डेटा। सो सैम्पलिंग एज फार एज नेम कंसर्न, सैंपल इज अ पार्ट ऑफ द पॉपुलेशन फ्रॉम विच यू ड्रॉ अ कॉन्क्लूजन रिगार्डिंग द पॉपुलेशन। सो बेसिक ऑब्जेक्टिव इज टू ड्रॉ इन्फरेंस अबाउट द पॉपुलेशन बाय एग्जामिनिंग ओनली अ पार्ट फ्रॉम इट। सो प्रोसेस ऑफ सैम्पलिंग, सेलेक्ट द सैंपल, कलेक्ट इंफॉर्मेशन एंड मेकिंग इन्फरेंस अबाउट द पॉपुलेशन। सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ सैम्पलिंग। सो वाई इट इज इंपॉर्टेंट, वाई नीड ऑफ सैम्पलिंग, बिकॉज लैक ऑफ रिसोर्सेज इन टर्म्स ऑफ मनी, पर्सनल एंड इक्विपमेंट। सो दैट्स वाई वी यूज सैम्पलिंग। द एक्सपेरिमेंटेशन मे बी डिस्ट्रक्टिव इन नेचर, देन वी नीड सैम्पलिंग। द डेटा मे बी वेस्टफुल इफ दे आर नॉट कलेक्टेड विद इन अ टाइम लिमिट। सो देखते हैं कि सेंसस जब हम कंप्लीट एनुमरेशन करते हैं तो हमें डिफिकल्टी हो जाती है, हमें बहुत टाइम चाहिए होता है। और सैम्पलिंग इसीलिए कि ऑन द बेसिस ऑफ डेटा, ऑन द बेसिस ऑफ सैंपल वी कैन इजिली ड्रॉ द कॉन्क्लूजन रिगार्डिंग द पॉपुलेशन। सो दैट्स वाई वी ऑप्ट द मेथड सैंपल सर्वे। सैम्पलिंग, व्हाट इज सैम्पलिंग फ्रेम? सैम्पलिंग फ्रेम मीन्स कंप्लीट लिस्ट ऑफ सैम्पलिंग यूनिट्स ऑफ द पॉपुलेशन फ्रॉम विच अ रिप्रेजेंटेटिव सैंपल इज टू बी ड्रॉन। जैसे मैंने बात की कि सैम्पलिंग फ्रेम आपका अप टू डेट होना चाहिए। सैम्पलिंग फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट? कोई भी आप डेटा कलेक्ट करने जा रहे हैं और आपके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है तो आपको प्रॉब्लम होगी। तो इसीलिए ये जो वर्ड यूज किया गया है, कंप्लीट लिस्ट ऑफ सैम्पलिंग यूनिट्स ऑफ द पॉपुलेशन फ्रॉम विच यू रिप्रेजेंट अ सैंपल इज टू बी ड्रॉन, यानी जहां पॉपुलेशन की आपके पास अगर कंप्लीट लिस्ट नहीं है जिससे आप सैंपल ड्रॉ करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। सपोज करिए आप कोई ऐसा घर सेलेक्ट हो गया, हाउस सेलेक्ट हो गया जिसका एड्रेस अप टू डेट नहीं है, तो आप घर ढूंढते फिर रहे पार्टिकुलर, उसका नंबर अप टू डेट नहीं है तो आप उसको फोन लगा रहे हैं, टेलीफोनिक इंटरव्यू यूज कर रहे हैं, उसका प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो गई। तो सैम्पलिंग फ्रेम मस्ट बी अप टू डेट। सैम्पलिंग फ्रेम हमेशा अप टू डेट होनी चाहिए, अदरवाइज आपको डेटा कलेक्ट करने में प्रॉब्लम होगी। या आप मेल इंटरव्यू कर रहे हैं और आपके पास मेल प्रॉपर नहीं है, किसी ऐसे कोई ऐसा सर्वे कर रहे हैं और वो उन्होंने जो है अपना मेल आईडी ऐसे को दे रखा है जो सपोज जो वर्किंग ही नहीं है, तो आप मेल करते रह जाएंगे और वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है जब सैम्पलिंग फ्रेम अप टू डेट नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, लिस्ट ऑफ विलेजेस ऑफ अ ब्लॉक, लिस्ट ऑफ प्राइमरी हेल्थ सेंटर इन अ डिस्ट्रिक्ट एंड लिस्ट ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन इन अ विलेज आर द एग्जाम्पल ऑफ सैम्पलिंग फ्रेम फॉर सिलेक्शन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव विलेजेस फ्रॉम अ ब्लॉक, रिप्रेजेंटेटिव पीएचसीज फ्रॉम अ डिस्ट्रिक्ट एंड रिप्रेजेंटेटिव प्रेग्नेंट वुमेन फ्रॉम अ विलेज रिस्पेक्टिवली। सो सैम्पलिंग फ्रेम आर यूजुअली अवेलेबल इन पब्लिश्ड और कंपाइल्ड सेकेंडरी सोर्सेज। तो सेकेंडरी सोर्सेज में अवेलेबल तो होता है, लेकिन जो मेस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है सैम्पलिंग फ्रेम का, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है कि योर डेट सैम्पलिंग फ्रेम मस्ट बी अप टू डेट। अप टू डेट होना चाहिए और कंप्लीटली चेक करना चाहिए हमारे पास कि उसमें किसी तरह का रेपिटेशन तो नहीं है। रेपिटेशन की एक घर कई बार रिपीट हो रहा है, एक घर की इंफॉर्मेशन 10th नंबर पे भी गिवेन है और फिर 150 पर भी गिवेन है, तो रिपीटेशन ऑफ यूनिट्स भी नहीं होनी चाहिए। तो अप टू डेट होने का मतलब है ये सारी चीजें से फ्री होना चाहिए हमारा सैम्पलिंग फ्रेम। एंड व्हाट आर द एरर्स अराइजेज इन सैम्पलिंग? देयर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ एरर्स अराइजेज इन सैम्पलिंग। व्हाट आर द टाइप्स ऑफ एरर्स? That are errors involved in collection, processing, and analysis of data. So, what are the errors generally arises? That is sampling error and non-sampling error. And what is sampling error? The error which arise due to only sample. So means when you are collecting data and the error which arise due to only sample, that is your sampling error. And what is your non-sampling error? Non-sampling error means the data, the error arises which only due to the wrong handling of techniques and failure, not responding any means editing or coding your data.
आपने प्रॉपर एडिटिंग नहीं की, डेटा की कोडिंग नहीं की, आपने गलत टेक्निक यूज कर ली जिसकी वजह से रिजल्ट एरर आ गया, आपने एडिटिंग में 10 गिवन है आपने 40 लिख दिया गलती से डेटा में, तो इस तरह की जो एरर्स अराइज होती हैं वो नॉन सैम्पलिंग एरर्स में अराइज होती है, यानी रॉन्ग हैंडलिंग ऑफ टेक्निक भी उसमें है कि अगर कोई ऐसा है कि वो प्रॉपर उसको चेक आपने किसी ऐसे पर्सन को लगा दिया सर्वे कंडक्ट कलेक्ट करने में, डेटा कलेक्ट करने में, जो प्रॉपर नहीं उसको हैंडल कर पा रहा है, तो ये भी इस तरह की जो एरर्स अराइज होती हैं वो नॉन सैम्पलिंग एरर में अराइज होती हैं। और सैम्पलिंग एरर जो सैंपल कलेक्ट करने में जो अराइज होती है विच अराइज ड्यू टू सैंपल ओनली विच इज बींग यूज टू एस्टिमेट द पॉपुलेशन, तो जो जनरली सैंपल की वजह से जो एरर अराइज होती है वो सैंपलिंग एरर, एंड द अदर एरर इज नॉन सैंपलिंग, मीन्स रॉन्ग हैंडलिंग ऑफ टेक्निक, रॉन्गली यूजेज एनी मीन्स टेबुलेटिंग, एडिटिंग और कोडिंग एनी डेटा, तो इस तरह की जो टेक्निक्स यूज होती हैं दैट आर नॉन सैम्पलिंग एरर्स। जनरली अगर हम बात करें नेक्स्ट एक इम्पॉर्टेंट पार्ट पे कि एक इसमें जो हमारा एक प्रोसेस है, मीन्स अगर हम देखें प्रोसेस में डेटा कलेक्शन एंड डेटा एडिटिंग, अगर हम बात करें डेटा एडिटिंग के एस्पेक्ट में कि डेटा एडिटिंग में हमें किस तरह की प्रॉब्लम फेस होती हैं कि व्हेन द रिसर्चर्स कलेक्ट द डेटा इन द रॉ फॉर्म इट नीड्स टू बी एडिटेड ऑर्गेनाइज्ड एंड एनालाइज्ड, दैट इज द पार्ट ऑफ योर डेटा एडिटिंग। प्रॉब्लम क्या होती है कि आपको प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं करते हैं और आप उसको एनालाइज जब डेटा कलेक्ट कर लेते हैं तो प्रॉब्लम हमें होती है कि आफ्टर कलेक्टिंग योर डेटा, डेटा एडिटिंग आपका जो रॉ डेटा है, रॉ डेटा मीन्स डेटा इन इट्स ओरिजिनल फॉर्म, जो ओरिजिनल फॉर्म है डेटा का उसको आप जब ऑर्गेनाइज करते हैं देन एनालाइज करेंगे, और ऑर्गेनाइज और एनालाइज करने से पहले जो पार्ट आता है कि नॉन रिस्पॉन्स करेक्शंस, यानी इसके बाद डेटा एडिटिंग यानी रॉ डेटा को आप ऑर्गेनाइज करेंगे देन एनालाइज करने के लिए आपको जो नॉन रिस्पॉन्स करेक्शंस हैं उनको कैसे डील करेंगे। नॉन रिस्पॉन्स करेक्शंस मीन्स अगर हम बात करें व्हाट इज योर नॉन रिस्पॉन्स करेक्शंस, नॉन रिस्पॉन्स करेक्शंस मीन्स जो रिस्पॉन्डेंट आंसर नहीं करता है, सपोज करिए आपने किसी जेंडर में कोई ऐसा आ गया फीमेल आ गई और उन्होंने अपनी एज प्रॉपर डिफाइन नहीं की, तब आप क्या करेंगे, मिसिंग, उसको मिसिंग वैल्यू में कंसीडर कर लेंगे, तो मिसिंग वैल्यू में जो हम जनरली कंसीडर करते हैं तो इस तरह की मिसिंग वैल्यूज अराइज हो जाती हैं, आप उसको कंप्लीटली एलिमिनेट नहीं कर सकते भाई, बहुत से क्वेश्चन हमारे ऐसे होते हैं जिनको हम जिनमें हमें रिस्पॉन्डेंट जो है रिस्पॉन्स नहीं करता है, जैसे सपोज करिए इनकम हमने पूछा किसी से तो इनकम भी वो क्लियरली नहीं डिफाइन करता है, या कोई ऐसा हमने उससे पूछ लिया क्वेश्चन कि व्हाट इज योर एजुकेशन लेवल, और सपोज उन्होंने लिख दिया ग्रेजुएशन, और हमने उनसे एज पूछा तो एज में उन्होंने लिख दिया गलती से 14 इयर्स, गलती से या अनफॉर्चुनेटली उन्होंने 14 लिख दिया, तो आप क्या करेंगे, 14 को एज ए डेटा आप देखेंगे 14 में पॉसिबल नहीं है ग्रेजुएशन कंप्लीट करना, तो आप क्या करेंगे कि नहीं आप इसको चेक करेंगे और उसको मिसिंग में कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो रिस्पॉन्स नहीं देता है हमें, तो हम क्या करेंगे उन डेटा को हम एज ए मिसिंग कंसीडर करेंगे, और इसको कैसे डील करेंगे, देयर आर थ्री डिफरेंट मेथड्स ऑफ मिसिंग वैल्यूज कॉन्सेप्ट, हाउ टू डील विद मिसिंग वैल्यू डेटा, द वन इज कंप्लीट केस एनालिसिस एंड द सेकेंड वन इज आर्बिट्रेरी वैल्यू इंप्यूटेशन एंड द थर्ड वन इज फ्रीक्वेंट कैटेगरी इंप्यूटेशन, फ्रीक्वेंट कैटेगरी इंप्यूटेशन एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड इज आर्बिट्रेरी वैल्यू इंप्यूटेशन। मिसिंग वैल्यू को CCA यानी कंप्लीट केस एनालिसिस में आप किस तरह डील करेंगे मिसिंग वैल्यू को, मींस इन दिस मेथड डायरेक्टली रिमूव द रोज दैट हैव मिसिंग द डेटा, लेकिन डायरेक्टली रिमूव करने में प्रॉब्लम क्या आएगी, अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो मिसिंग है और आपने उसको रिमूव कर दिया कंप्लीटली तो प्रॉब्लम ये होगी कि समटाइम्स दे हैव अ वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन इन द रिमेनिंग कॉलम, अगर पता चला कि उस पार्टिकुलर में बहुत ऐसी इंफॉर्मेशन है जो इंपॉर्टेंट है फिर भी आपने उसे डिलीट कर लिया तो क्या होगा, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट है और आपने डिलीट कर दिया उस रो को तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी और आपके रिजल्ट पर भी उसका इंपैक्ट पड़ेगा, तो ये इस मेथड को हम जनरली रिमूव करना है जिसमें उस मेथड को हम यूज नहीं करते, हम क्या करते हैं कि
आर्बिट्रेरी वैल्यू इम्पिटेशन लेते हैं, लेकिन कहीं कहीं लिखा रहता है कि इफ योर डेटा व्हेन मिसिंग डेटा इज नॉट मोर देन 5 or 6% ऑफ द डेटा देन यू कैन यूज इट, लेकिन प्रॉब्लम हो जाती है। प्रॉब्लम क्या होती है, कोई इसमें लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन हो सकता है, अगर आप रिमूव करेंगे तो लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन हो सकता है, तो बेटर है कि यूज करें आर्बिट्रेरी वैल्यू इंपुटेशन। इट कैन हैंडल बोथ द न्यूमेरिकल एंड कैटेगरिकल वैल्यूज, और ये दोनों कैटेगरिकल और न्यूमेरिकल मेथड दोनों के लिए यूजफुल है आप। लेकिन आर्बिट्रेरी का मतलब है कि मीन मीडियन मोड ऑफ द डेटा, कोई भी डेटा जो उस पार्टिकुलर कैटेगरी का है उसको मीन मीडियन या मोड से उस पार्टिकुलर वैल्यू को रिप्लेस कर दीजिए। दिस इज द बेस्ट मेथड, जिसको मीन वैल्यू इंप्यूटेशन भी कहते हैं, और कहीं लिखा रहता है आर्बिट्रेरी वैल्यू इंप्यूटेशन, बट आर्बिट्रेरी वैल्यू मीन्स मीन मीडियन या मोड से आप उसको डेटा सेट को रिप्लेस कर दीजिए, नियर बाई वैल्यू से रिप्लेस कर दीजिए। अगर आप एसपीएसएस पे करते हैं तो मीन ऑफ द नियर बाई वैल्यूज और मीडियन और मोड आप यूज कर सकते हैं, और इससे क्या होगा, जो आप कंप्लीटली रो एलिमिनेट करते थे उस रो को एलिमिनेट करने से बच जाएंगे और लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं होगा। तो मिसिंग वैल्यू को डील करने के लिए आप मेथड जो यूज करिए दैट इज आर्बिट्रेरी वैल्यू इंपुटेशन मेथड इज इंपॉर्टेंट, और इसमें इन दिस मेथड देर इज नो लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन लॉस नहीं होगी। तो ये मेथड वाइडली यूज्ड होता है, बेटर रहता है यूज करने से, क्योंकि अगर आप रिमूव करेंगे किसी भी रो को तो लॉस इंफॉर्मेशन लॉस होने का चांसेस रहता है, तो बेटर है कि हम आर्बिट्रेरी वैल्यू इंपिटेशन मेथड यूज करें। व्हाट आर द सैम्पलिंग प्लान्स रिक्वायर्ड टू कलेक्ट योर डेटा, क्योंकि अलग अलग पॉपुलेशंस हैं तो अलग अलग मेथड्स भी हमारे पास होंगे। व्हाट आर द सैम्पलिंग प्लान्स, सैम्पलिंग क्लासिफाइड इंटू टू टाइप्स, नॉन रैंडम सैम्पलिंग एंड रैंडम सैम्पलिंग। नॉन रैंडम सैम्पलिंग मीन्स नॉन प्रोबेबिलिस्टिक एंड रैंडम सैम्पलिंग मीन्स प्रोबेबिलिस्टिक, जिसमें प्रोबेबिलिटी इन्वॉल्व होगी दैट इज योर रैंडम सैम्पलिंग। इन नॉन रैंडम सैम्पलिंग देयर इज नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ प्रोबेबिलिटी। सो व्हाट आर द एग्जांपल ऑफ नॉन रैंडम सैम्पलिंग, ज्यादातर यूज करते हैं लोग, लेकिन नॉन रैंडम सैम्पलिंग में बायसनेस आने के चांसेस ज्यादा होते हैं, सो दैट्स व्हाई द स्टैटिस्टिशियंस नॉट रिकमेंडेड सच टाइप ऑफ सैम्पलिंग। सो व्हाट आर द एग्जांपल ऑफ नॉन रैंडम सैम्पलिंग, द वन इज कन्वीनियंट सैम्पलिंग। कन्वीनियंट सैम्पलिंग ऑल्सो कॉल्ड एक्सीडेंटल, वाई इट इज कॉल्ड एक्सीडेंटल सैम्पलिंग एंड वॉट इज कॉल्ड कन्वीनियंस एज फार एज नेम कंसर्न, इंक्लूड सैंपल हु आर इजी टू अप्रोच। यानी आपने ऐसी चीज को ले लिया, आप सपोज करिए आप सर्वे करने जा रहे हैं किसी स्कूल का, और स्कूल में सर्वे आपने आपने उस स्कूल को सेलेक्ट कर लिया जो आपके घर के पास है, यानी आपने बायसनेस शो की आपने रिजल्ट में, आपके लिए स्कूल कोई दूर सेलेक्ट हुआ था आपके घर से दूर, लेकिन आपको इजी टू अप्रोच है तो आपने ऐसे स्कूल को सेलेक्ट कर लिया जो घर के पास है, और वहां से आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली, या आपने आपको इंफॉर्मेशन लेनी थी किसी ऑफिस की कहीं दूर और आपने कोई अपने वर्क प्लेस को कंसिडर कर लिया, यानी आपने एक तरह से बायसनेस शो की, और जब डेटा में बायसनेस होगी तो आपको आउटपुट भी परफेक्ट नहीं मिल सकता, सही रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलेगा डेटा का। तो कन्वीनियंट सैम्पलिंग में बायसनेस होती है। परपजिव सैम्पलिंग प्योरली बेस्ड ऑन द जजमेंट ऑफ द इन्वेस्टिगेटर, सपोज यू आर इंटरेस्टेड टू नो द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हैज इंक्रीज्ड इन अलीगढ़ एंड दे कंसिडर द पॉश लोकैलिटी, आपका सर्वे है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज हुआ है किसी सिटी में, और आपने क्या किया, यू जस्ट कंसिडर द पॉश लोकैलिटी, और आपने इग्नोर कर दिया उन लोकैलिटीज को जहां पर लिविंग स्टैंडर्ड कम है। मींस आपको सारे सैंपल्स का प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, मींस यू हैव अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल द पॉपुलेशन, सो व्हेन यू कंसीडर द पार्टिकुलर पर्सन इन योर सर्वे अकॉर्डिंग टू योर क्वेश्चन आयर दैट मींस दैट यू परपजिव सैम्पलिंग देयर इज अ बायसनेस टू गेट योर टू अचीव योर आउटपुट। तो इस तरह की प्रॉब्लम अचीव होती है परपजिव सैम्पलिंग, जैसे आपने देखा होगा बहुत से ओपिनियन पोल आते हैं, और ओपिनियन पोल जनरली फेल क्यों हो जाते हैं, क्योंकि कंप्लीट जो पॉपुलेशन का सही रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाता, हर एक जगह से पॉपुलेशन से सर्वे हर एक जगह से सैंपल कलेक्ट नहीं करते, जिसकी वजह से ओपिनियन प्रॉपर नहीं आ पाता, और बहुत ही छोटा सैंपल कंडक्ट करते हैं, बहुत ही छोटे सैंपल से ओपिनियन लेते हैं, और प्रॉपर हर जगह से सही रिप्रेजेंटेशन नहीं होता सैंपल का, तो इस वजह से हमें करेक्ट ओपिनियन नहीं मिल पाता। सो यहां पर भी हम देखते हैं कि फेवर्ड रहता है, बायसनेस रहती है। कोटा सैंपलिंग, कोटा सैंपलिंग इज ऑल्सो नोन एज
यू डिफाइन एनी कोटा, यानी आप कहीं सर्वे करने जा रहे हैं और आपसे कहा गया कि सर्वे करिए अकॉर्डिंग टू जेंडर, और आप देख रहे हैं कि हमारे जानने वालों में मेल ज्यादा हैं, तो हमने कोटा फिक्स कर दिया, देर इज अ 70% ऑफ मेल इन योर क्वेश्चन आया, तो आपने कोटा फिक्स कर दिया अकॉर्डिंग टू योर चॉइस, अकॉर्डिंग टू योर बायस, सो इट सीन देर इज अ बायसनेस, यहाँ पर बायसनेस हो गई, तो कोटा सैम्पलिंग में भी बायसनेस है, लेकिन वाइडली यूज होता है ओपिनियन इन मार्केटिंग रिसर्च सर्वे, तो कोटा सैम्पलिंग में कोटा फिक्स कर देते हैं अकॉर्डिंग टू योर चॉइस. स्नोबॉल सैम्पलिंग इज अ चेन रेफरल सैम्पलिंग, सो स्नोबॉल, सो दीज आर द पार्ट ऑफ योर नॉन रैंडम सैम्पलिंग, देयर आर टाइप्स ऑफ, लेकिन यूज होते हैं, बहुत सारे लोग यूज करते हैं, बट देयर इज अ चांस ऑफ बायसनेस, बायसनेस की जो प्रॉब्लम जो क्रिएट होती है, यानी बायसनेस आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं जितनी भी सैम्पलिंग है, हम उन चीज को सेलेक्ट कर लें, हम उन्हें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आयर, हम उन्हें एरियाज को सेलेक्ट कर लें जिसमें बायसनेस हो, तो हम उसका आउटपुट, बेटर आउटपुट की जो हमारी जो रिक्विजिट्स हैं वो हमें फुलफिल नहीं होती, हमें बेटर रिजल्ट नहीं मिल पाता. रैंडम सैम्पलिंग जनरली देर आर सिंपल रैंडम सैम्पलिंग. रैंडम सैम्पलिंग मीन्स दे इन्वॉल्व अ प्रोबेबिलिटी. Random samplings means simple random sampling. It is one of the part of random sampling. Simple random sampling, when population is homogeneous, we use simple random sampling. When we use simple random sampling, why it is used? In simple random sampling, each unit has an equal chance of being selected. Har ek unit ke equal chance hai select hone ki. Yani agar aapke paas 100 log hain population mein, har ek unit ke select hone ki probability 1/100 hogi. तो इसमें क्या है, हर एक यूनिट सेलेक्ट होने के चांसेस अगर हैं, तो मींस आपके हर एक के रिप्रेजेंटेशन के चांसेस हो जाएंगे और बेटर रिजल्ट निकल करके आता है. सो इट रिक्वायर्स कंप्लीटली अपडेटेड सैम्पलिंग फ्रेम. अपडेटेड सैम्पलिंग फ्रेम, मैंने कहा था कि अपडेटेड सैम्पलिंग फ्रेम हर एक जगह रिक्वायर्ड है, चाहे आप कोई भी पॉपुलेशन यूज करिए. नॉट यूजफुल फॉर हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन. अगर पॉपुलेशन हेट्रोजीनिटी है, मिक्सअप पॉपुलेशन है, तो आप रैंडम सैम्पलिंग, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग नहीं यूज कर सकते. पहले इंपॉर्टेंट कंडीशन है सिंपल रैंडम सैम्पलिंग की, कि योर सैम्पलिंग सिंपल रैंडम सैम्पलिंग, योर इन सिंपल रैंडम सैम्पलिंग योर पॉपुलेशन मस्ट बी होमोजीनस. सो व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ रैंडमाइजेशन, कि किस तरह हमें सैंपल सेलेक्ट करना है. सो वन इज लॉटरी मेथड, द सेकेंड इज रैंडम नंबर टेबल, एंड द थर्ड वन इज सॉफ्टवेयर मेथड. सो लॉटरी मेथड इज द ओल्ड मेथड, यू जस्ट सेलेक्ट द थ्रू लॉटरी चिट मेथड. और रैंडम नंबर टेबल, जनरली पहले रैंडम नंबर टेबल होती थी कि आप वर्टिकली उन रोज वर्टिकली सेलेक्ट कर लें, क्योंकि रैंडम नंबर टेबल में भी एक रूल होता था कि अगर आप सैंपल सेलेक्ट कर रहे हैं, रैंडम नंबर टेबल हमारे पास रहती थी, तो और अगर आप डेटा सैंपल उसमें सेलेक्ट करेंगे, तो अगर हॉरिजॉन्टली ले रहे हैं तो सारे सैंपल हॉरिजॉन्टल वे में लेंगे, अगर डायगोनली सेलेक्ट कर रहे हैं सैंपल, तो सारे सैंपल डायगोनली आप रैंडम टेबल में सेलेक्ट करेंगे, और अगर वर्टिकली ले रहे हैं तो सारे वर्टिकली, यानी प्रॉपर एक रूल है इसका रैंडम नंबर टेबल. और अब हम इजीली सॉफ्टवेयर के थ्रू हम डेटा कलेक्ट कर लेते हैं, आर के थ्रू, और सारे कई कोई भी सॉफ्टवेयर आप यूज करें, आप सैंपल्स के थ्रू, सॉफ्टवेयर के थ्रू आप सैंपल, कौन कौन से सैंपल हमें सेलेक्ट करने हैं, जनरेट कर सकते हैं. स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग इज वन ऑफ द पार्ट ऑफ सिंपल रैंडम, सॉरी रैंडम सैम्पलिंग. लेकिन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग कब यूज करते हैं हम, जब पॉपुलेशन हमारी हेट्रोजीनस होती है. अगर हमारे पास हेट्रोजीनस पॉपुलेशन है, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट वी डिवाइड द हेट्रोजीनस पॉपुलेशन इंटू सब ग्रुप्स. पॉपुलेशन को हम सब ग्रुप्स में डिवाइड कर लेंगे इन सच अ वे दैट ईच ग्रुप इज इंटरनली होमोजीनस. और अगर सपोज करिए हमारे पास पॉपुलेशन है, 200 लोगों की पॉपुलेशन है, या हम किसी हॉस्टल में रह रहे हैं, सपोज करिए कोई स्टूडेंट है, कोई हॉस्टल में रह रहा है, और किसी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में हम देखते हैं कि उस हमें स्टूडेंट की फैमिली इनकम क्या है, उसके बारे में हमें सर्वे कंडक्ट करना है. कोई ऐसा हॉल ऑफ रेसिडेंस ले लें स्टूडेंट का, जिसमें यूजी पीजी एंड पीएचडी के बच्चे रहते हैं, स्टूडेंट्स रहते हैं, तो हम देख रहे हैं कि देयर इज अ हेट्रोजीनिटी ऑफ दी स्टूडेंट्स, मीन्स हेट्रोजीनिटी और अकॉर्डिंग टू द एजुकेशन लेवल.
UG, PG, and PhD. Then we divide the whole hall of residents, students into three groups according to UG, PG, and PhD because they have some different issues. अगर हम बात करें उनके इश्यूज के बारे में कि किस तरह की प्रॉब्लम रेज हो रही है उनको अगर हम सर्वे कंडक्ट करना चाह रहे हैं किसी हॉल ऑफ रेसिडेंस में कि ये जो यूजी पीजी एंड पीएचडी के स्टूडेंट रह रहे हैं किसी भी हॉल में हॉल ऑफ रेसिडेंस में तो उनको किस तरह के प्रॉब्लम फेस करते हैं वो तो यूजी के अलग इश्यूज होंगे पीजी के अलग इश्यूज होंगे और पीएचडी वाले स्टूडेंट्स के अलग इश्यूज होंगे और लेकिन अगर हम उनके रिप्रेजेंटेशन कितना होगा हर एक उन इन सारे बच्चों का रिप्रेजेंटेशन कितना होगा अगर हम इस एस्पेक्ट में देखें तो हम ये देखते हैं कि हर एक के इश्यूज अलग होंगे चाहे यूजी हो पीजी हो पीएचडी हो तो हम क्या करेंगे उनको ग्रुप्स में डिवाइड कर लेंगे यूजी का एक अलग ग्रुप बनाएंगे पीजी का एक अलग ग्रुप बनाएंगे और पीएचडी का अलग ग्रुप बनाएंगे सो देयर इज अ होमोजेनिटी विद इन द ग्रुप मीन्स देयर इज अ होमोजेनिटी विद इन द यूजी ग्रुप और पीजी ग्रुप में देयर इज अ होमोजेनिटी विद इन द पीजी ग्रुप बट देयर इज अ हेट्रोजेनिटी अमंग द ग्रुप तो आपने क्या किया हेट्रोजीनस पॉपुलेशन थी उनको होमोजीनस बनाया देन उसके बाद हम हर एक ग्रुप से सैंपल ड्रॉ करेंगे तब हम कह पाएंगे कि बेटर रिप्रेजेंटेटिव आ रहा है अब हर ग्रुप से कितने सैंपल ड्रॉ करेंगे यूजी के स्टूडेंट्स में से कितने सैंपल ड्रॉ करेंगे पीजी में से कितने सैंपल ड्रॉ करेंगे रिप्रेजेंटेशन कितना होना चाहिए पीएचडी के अकॉर्डिंग कितना कितने स्टूडेंट होना चाहिए तो ये एक डिफरेंट मेथड है देर आर थ्री डिफरेंट मेथड ऑफ एलोकेटिंग द सैंपल दैट इज इक्वल एलोकेशन प्रोपोर्शनल एलोकेशन एंड ऑप्टिमम एलोकेशन तो अकॉर्डिंग टू प्रोपोर्शन हम उनके प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंग किसकी कितनी रिप्रेजेंटेशन होगी ये हम चेक कर सकते हैं इस तरह से हम सैंपल ले सकते हैं जिसके 300 स्टूडेंट्स हैं तो उनका रिप्रेजेंटेशन कितना होना चाहिए 300 के अकॉर्डिंग जिसकी 500 तादाद है उनका रिप्रेजेंटेशन कितना होना चाहिए आपके सैंपल में जिसका 1000 है तादाद जिनकी पॉपुलेशन है उनका रिप्रेजेंटेशन कितना होना चाहिए तो उनको उनके रेशियो के हिसाब से जिसकी जितनी तादाद उसको उतनी नुमाइंदगी अगर इस तरह से अगर हम देखेंगे तो एक मेथड है प्रोपोर्शनल एलोकेशन तो किसके कितना सैंपल होगा किसने में से कितना ग्रुप में से कितना सैंपल लेना है ये एक मेथड है स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग में हम अडॉप्ट करते हैं द नेक्स्ट वन इज मेथड इज सिस्टमैटिक सैंपलिंग आप सिस्टमैटिक सैंपलिंग भी यूज कर सकते हैं सिस्टमैटिक सैंपलिंग क्या है सिस्टमैटिक सैंपलिंग में यू सेलेक्ट द फर्स्ट सैंपल थ्रू अ रैंडम नंबर And after that, select a remaining sample on a predetermined pattern. Predetermined pattern क्या है कि पहला sample आपने ले लिया. Suppose आपके पास 50 घर हैं किसी भी locality में और उनका sample size 5 है. Then you select a sampling interval. K is equal to population size divided by sample size. 50 divided by 5. अगर हम example consider करें यहाँ पे, तो 50 divided by 5 किया 10 आ गया. तो suppose करिए आपने पहला sample जो select किया आपने 1 से लेकर 10 तक यानी जो भी इंटरवल गिवन है 1 से लेकर 10 तक आपने फर्स्ट सैंपल सेलेक्ट कर लिया और रिमेनिंग जो सैंपल होगा वो सिलेक्टेड ऑन द बेसिस सपोज वी सिलेक्ट थर्ड सैंपल एंड देन टेक एवरी 10 सैंपल आफ्टर सेलेक्टिंग अ सैंपल यानी पहला जो सैंपल है वो रैंडम नंबर के थ्रू ले लिया और द रिमेनिंग सैंपल विल बी प्री डिटरमिन पैटर्न और प्री डिटरमिन पैटर्न क्या है ऑन द बेसिस ऑफ सैंपलिंग इंटरवल जिसको हम डिफाइन कर रहे हैं के जैसे आपसे कहा जाए कि 50 घर हैं 50 घर में पहला जो सैंपल है उसका के ले लिया के आ गया 10 तो पहला जो आपने रैंडम सैंपल सेलेक्ट किया 1 से लेके 10 तक कोई भी सैंपल आपने सेलेक्ट कर लिया जैसे एग्जांपल लिया मैंने 3 आपने पहला सैंपल 3 ले लिया और उसके बाद आप 3 में 10 जोड़ते चले जाइए 10 आपको 5 सैंपल सेलेक्ट करने 3 में 10 हो गया 13 13 में 10 हो गया 23 23 में 33 43 तो इस तरह से 5 सैंपल आपने सेलेक्ट कर लिए सपोज करिए 1 से लेके 10 तक आपने पहला सैंपल 5 सेलेक्ट किया तो सेकंड सैंपल हो गया 10 जोड़ दीजिए उसमें सैंपलिंग इंटरवल 15 25 35 45 तो इस तरह से आपके सैंपल सेलेक्ट होते चले जाएंगे तो ये इजीएस्ट वे में वन ऑफ द इजीएस्ट सैंपलिंग टेक्निक क्योंकि फर्स्ट सैंपल कोई भी स्टूडेंट आ रहा है तो पहले को आपने ले लिया फिर उसके बाद एक प्री डिटरमिन पैटर्न पर आप वो सैंपल सेलेक्ट करते चले जाएंगे जनरली कहाँ यूज होता है सेंसस वर्क में फॉरेस्ट सर्वेज में मिल्क यील्ड सर्वेज एंड फिशरीज में हम सिस्टमैटिक सैंपलिंग यूज करते हैं लेकिन प्रॉब्लम यही है कि प्रॉब्लम कहाँ अराइज होती है कि सही रिप्रेजेंटेशन हमें यहाँ भी इजिली नहीं मिल पाता है
तो बेटर है कि हम प्रॉपर स्टेटिफाइड सैम्पलिंग यूज करें, लेकिन सिस्टमैटिक सैम्पलिंग भी यूज करते हैं जनरली बिकॉज ऑफ दी रैंडम सैम्पलिंग, क्लस्टर सैम्पलिंग. व्हेन द पॉपुलेशन इज वेरी वाइड और बिग, से फॉर कंट्री वाइड सर्वे इट नॉट फिजिबल टू टेक सैम्पलिंग यूनिट डायरेक्टली फ्रॉम दी पॉपुलेशन इटसेल्फ. तो यहां पर क्या है, क्लस्टर सैम्पलिंग हम कब यूज कर सकते हैं? क्लस्टर सैम्पलिंग इज वाइडली यूज्ड इन द एब्सेंस ऑफ सैम्पलिंग फ्रेम फॉर एलिमेंट्री यूनिट्स. यानी जब हमारे पास सैम्पलिंग फ्रेम किसका नहीं यूज होता है, क्लस्टर के बारे में कंप्लीटली एब्सेंस हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं होती एलिमेंट्री यूनिट, यानी इन द एब्सेंस ऑफ सैम्पलिंग फ्रेम्स फॉर एलिमेंट्री यूनिट्स, तब हम कब यूज करेंगे? क्लस्टर सैम्पलिंग इस केस में हम यूज करेंगे. बेटर होगा हमारे लिए कि एज ए एक पूरे विलेज को हम एज ए क्लस्टर कंसिडर कर लें. फॉर एग्जाम्पल, क्लस्टर सैम्पलिंग इज यूजफुल व्हेन लिस्टिंग ऑफ पॉपुलेशन यूनिट्स इज नॉट अवेलेबल. यानी पॉपुलेशन यूनिट की हमारे पास इंफॉर्मेशन ना हो, लेकिन वहां पे जो लोग रह रहे हैं उनकी इंफॉर्मेशन हो. फॉर एग्जाम्पल, इन अ क्रॉप सर्वे द लिस्ट ऑफ प्लॉट्स मे नॉट बी अवेलेबल बट द लिस्ट ऑफ विलेजेस मे बी अवेलेबल. यानी क्रॉप सर्वे हमें करना है और लिस्ट ऑफ प्लॉट्स यानी खेत जो फ्री फील्ड्स हैं उनकी प्रॉपर हमारे पास लिस्ट ना हो, लेकिन जो गांव है लिस्ट ऑफ विलेजेस हमारे पास अवेलेबल हो. इस केस में हम क्लस्टर सैम्पलिंग यूज कर सकते हैं. इन एनिमल हस्बेंड्री द लिस्ट ऑफ कैटल मे नॉट बी अवेलेबल बट द लिस्ट ऑफ रियरर्स मे बी अवेलेबल. कैटल्स की लिस्ट हमारे पास अवेलेबल नहीं है लेकिन रियरर्स की अवेलेबल है, तो रियरर्स को हम एज ए क्लस्टर कंसिडर कर लेते हैं. बट द डिफरेंस बिटवीन क्लस्टर सैम्पलिंग एंड स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग इज दैट इन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग देयर इज अ होमोजेनिटी विद इन द ग्रुप, बट इन क्लस्टर देयर इज अ हेटरोजेनिटी विद इन द ग्रुप. क्योंकि क्लस्टर आपने एज ए होल पॉपुलेशन को, आपके पास एक एक प्रॉपर अलीगढ़ आ गया और अलीगढ़ में आपने एक पूरे डिस्ट्रिक्ट को सॉरी एक पूरे एरिया को, एक पूरे जोन को, एक पार्टिकुलर को आपने सपोज करिए यूपी में करना है, आपने एक डिस्ट्रिक्ट को एज ए क्लस्टर कंसिडर कर लिया, तो क्लस्टर में हेटरोजेनिटी होगी विद इन द क्लस्टर. तो क्लस्टर में हेटरोजेनिटी होगी बट आप स्ट्रेटिफाइड से अगर आप देखेंगे देयर इज अ होमोजेनिटी विद इन द ग्रुप. वहां पर ग्रुप्स में होमोजेनिटी होगी, यहां लेकिन क्लस्टर में हेटरोजेनिटी होगी. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन क्लस्टर. और क्लस्टर सैम्पलिंग वाइडली यूज हम करते हैं, ज्यादातर हम यूज करते हैं क्योंकि हमारे पास मोस्टली इस तरह के केसेस अराइज होते हैं कि पॉपुलेशन लिस्ट हमारे पास इजली अवेलेबल नहीं होती, तो क्लस्टर सैम्पलिंग भी वन ऑफ द बेस्ट मेथड है डेटा कलेक्ट करने का, सैंपल कलेक्ट करने का. द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज सैंपल साइज डिटर्मिनेशन. सैंपल साइज डिटर्मिनेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनी रिसर्च मैथडोलॉजी. मीन्स वाई इट इज इंपॉर्टेंट, वॉट इज द साइज ऑफ द सैंपल, वॉट शुड बी द मिनिमम साइज सैंपल रिक्वायर्ड फ्रॉम द पॉपुलेशन विच रिप्रेजेंट योर पॉपुलेशन करेक्टली. तो सैंपल साइज डिटर्मिनेशन के बहुत सारे फॉर्मूले आपके पास गिवेन होंगे, बुक में दिए रहते हैं. तो जनरली जो ब्रॉडली यूज होते हैं कि सैंपल साइज फॉर पॉपुलेशन में, इन दिस केस आप सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास जो पॉपुलेशन की होगी वो प्रॉपरली गिवन नहीं होती है. तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द पॉपुलेशन हमारे पास इजली गिवन नहीं होती है. तो इस केस में हम क्या करते हैं, अगर हमारे पास फॉर्मूला स्टैंडर्ड डेविएशन के टर्म्स में है तो एन इज इक्वल टू जेड स्क्वायर अल्फा बाई टू सिग्मा स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर. दिस इज द फॉर्मूला फॉर सैंपल साइज डिटर्मिनेशन. व्हाट इज अल्फा? अल्फा इज द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस व्हिच इज ऑलरेडी गिवन इन योर क्वेश्चन, मे बी 5%, बाय डिफॉल्ट 5% लेते हैं. डी इज द मार्जिन ऑफ एरर, दैट इज कैपिटल वाई बार, पॉपुलेशन मीन और सैंपल मीन द डिफरेंस मार्जिन ऑफ एरर. एंड सिग्मा स्क्वायर इज योर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द पॉपुलेशन. स्टैंडर्ड डेविएशन, आपको पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं पता है तो प्रॉब्लम क्रिएट होती है. तो हम क्या करते हैं, यू कैन कंसिडर इट ऑन द बेसिस ऑफ पायलट स्टडी. पायलट स्टडी करके आपने स्टैंडर्ड डेविएशन कलेक्ट कर सकते हैं, या प्रायर में अगर कभी स्टडी ऑलरेडी हो रखी है और आपको पता है कि इसका स्टैंडर्ड डेविएशन इतना आया था, वो आप वैल्यू कर सकते हैं. तो इन सारी चीज की वैल्यू आप यूज कर सकते हैं. देखिए, टिपिकली द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द पॉपुलेशन इज एस्टिमेटेड फ्रॉम द रिजल्ट ऑफ प्रीवियस सर्वे, फ्रॉम द पायलट स्टडी, फ्रॉम
फ्रॉम द सेकेंडरी डेटा और द जजमेंट ऑफ द रिसर्चर, यानी रिसर्चर जजमेंट भी आप यूज कर सकते हैं. तो ऑन द बेसिस ऑफ बाय यूजिंग सच इंफॉर्मेशन यू कैन यूज द स्टैंडर्ड डेविएशन, एंड आफ्टर स्टैंडर्ड डेविएशन यू कैन इजिली पुट दीज वैल्यूज एंड गेट योर सैंपल साइज. सैंपल साइज का बेसिकली पॉपुलेशन अगर हमारे पास गिवेन नहीं है, देन वॉट विल वी डू? अगर हमारे पास पॉपुलेशन गिवेन नहीं है, देन वॉट विल वी डू? सो जनरली समटाइम्स दे यूज द स्लोविंस फॉर्मूला. स्लोविंस फॉर्मूला हम लोग यूज कर लेते हैं, या अगर हमारे पास पॉपुलेशन, सपोज करिए आपके पास 5000 पॉपुलेशन गिवेन है, तो सब 5000 पॉपुलेशन अगर आपके पास गिवेन है, और कितने सैंपल होने चाहिए, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ सैंपल्स, आप स्लोविंस फॉर्मूला यूज कर सकते हैं. स्मॉल एन इज इक्वल टू कैपिटल एन अपॉन 1 + n e² यानी कैपिटल एन इज पॉपुलेशन साइज एंड ई इज द मार्जिन ऑफ एरर. इट विल बी मार्जिन ऑफ एरर आपने रखा है, सपोज करिए 0.05 ले रखा है, तो मार्जिन ऑफ एरर 0.05 आप रखिए. कैपिटल एन 5000 अपॉन 1 + 5000 इंटू 0.05 square. स्लोविंस फॉर्मूले के थ्रू आप सैंपल साइज डिटरमिन कर सकते हैं, इट अराउंड 370 आ जाएगा. और सैंपल साइज डिटरमिनेशन की बहुत सारी टेबल है, लेकिन अब हमारे पास सपोज करिए पॉपुलेशन गिवन नहीं है प्रॉपरली, और पॉपुलेशन गिवन नहीं है, देन आप क्या करेंगे कि हम अकॉर्डिंग 8 to 15% आप सैंपल 8 to 15% आप सैंपल कंसीडर कर सकते हैं, यानी 8 से लेके 15% तक आप सैंपल कंसीडर कर सकते हैं पॉपुलेशन का, जो बेटर रिजल्ट देता है. जनरली बहुत जगह आप देखेंगे लिखा होगा 10%, 11%. तो 10% आप पॉपुलेशन के अगर सैंपल ले लेते हैं, तो वो आपके लिए बेटर रहेगा कि 10% आप कंसीडर कर लें किसी भी पॉपुलेशन का. अगर आपके पास पॉपुलेशन वेरिएंस गिवन नहीं है, तो प्रायर में स्टडीज अगर हो रखी है, तो सिग्मा स्क्वायर आपके पास गिवन नहीं है, तो सैंपल के थ्रू अगर प्रायर आपके पास कोई ऐसी रिसर्च हो रखी है, तो कैपिटल एस स्क्वायर का भी आप यूज कर सकते हैं. तो फॉर्मूला होगा सैंपल साइज, स्मॉल एन इज द सैंपल साइज, जेड स्क्वायर अल्फा बाय टू, कैपिटल एस स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर. यानी पॉपुलेशन वेरियंस, अगर आपके पास पॉपुलेशन वेरियंस है, सिग्मा स्क्वायर गिवेन नहीं है, तो इसको आप कैपिटल एस के थ्रू, कैपिटल एस स्क्वायर के थ्रू, यानी प्रायर में अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है इस तरह की, तो उसको आप यूज कर सकते हैं. दिस इज द एग्जाम्पल कि वॉट वुड बी द सैंपल साइज इन एस्टिमेटिंग द मीन हाइट ऑफ मेल स्टूडेंट विद 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल लेवल फ्रॉम अ सैंपल स्टूडेंट विद इन 4 cm ऑफ द ट्रू मीन गिवन दैट पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ हाइट इज सिग्मा इज 10 cm. तो कॉन्फिडेंस लेवल 95% है, दैट मींस लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस अल्फा हो गया आपका 0.05, अल्फा 5% हो गया, यानी कॉन्फिडेंस लेवल 95% है, तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस 5%. लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस क्या होता है, मींस मैक्सिमम वैल्यू ऑफ टाइप 1 एरर व्हिच वी फिक्स बाय डिफॉल्ट 5% लेते हैं. तो 5% आपने लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को फिक्स कर दिया, आपने 95% कॉन्फिडेंस हो गया, इंटरवल हो गया. अगर हम कहते हैं अल्फा 1% है, तो 99% कॉन्फिडेंस इंटरवल हो गया. तो एज पर गिवन क्वेश्चन में हम बाय डिफॉल्ट 5% कंसीडर करते हैं. तो जेड की वैल्यू 1.96 हो गई, सिग्मा आपके पास गिवन है, फॉर्मूला यूज किया, एन इज इक्वल टू 1.z² अल्फा बाय 2² अपॉन सिग्मा स्क्वायर अपॉन डी. डी की वैल्यू है, डी स्क्वायर की जगह 4 है हमारा, 4 हो गया आपका, तो डी स्क्वायर अपॉन 4² दैट इज एन इज सैंपल साइज इज 24. कौन सा फॉर्मूला हमने यूज किया, फॉर्मूला हमने ये यूज कर लिया, एन इज इक्वल टू जेड स्क्वायर अल्फा बाय 2 सिग्मा स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर. ये फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं, दैट विल बी योर सैंपल साइज इज 24. तो 24 सैंपल हम यूज करेंगे इस पार्टिकुलर क्वेश्चन के लिए. तो इस तरह से आप क्वेश्चन जनरली हम सैंपल साइज डिटरमिन कर सकते हैं कि कितना हम सैंपल साइज दें. अगर आप डायरेक्टली यूज करना चाहें, तो आप कह सकते हैं कि 10% 8 to 15% आप कंसिडर कर सकते हैं. बहुत लोग 10% ले लेते हैं, लेकिन रेंज अगर आप देखें 8 to 15% है. आप यहां से सैंपल्स जो सैंपल साइज होगा 8 to 15% आप अडॉप्ट कर सकते हैं पॉपुलेशन का. ये डिफरेंट फॉर्मूला, सैंपल साइज फॉर सिंगल पॉपुलेशन प्रोपोर्शन, यानी अकॉर्डिंग टू आप पॉपुलेशन प्रोपोर्शन अगर आपके पास गिवेन है, तब आप सैंपल साइज
आप किस तरह डिटरमिन करेंगे, जेड स्क्वायर अल्फा बाय टू पी क्यू अपॉन डी स्क्वायर. क्यू मीन्स वन माइनस पी. वॉट इज जेड स्क्वायर अल्फा बाय टू? सेम द वैल्यू स्टैंडर्ड नॉर्मल टेबल अल्फा बाय टू गिवेन होगी. अल्फा 5% होगा तो 0.05 डिवाइडेड बाय टू, ये ऑलरेडी गिवेन होगा 1.96 स्क्वायर. P is the, what is P? P is the estimate of the population proportion. ये कहां से मिलेगा? ये इजिली अगर हमें नहीं मिल पाता है जनरली तो हम क्या करेंगे, फ्रॉम द रिजल्ट ऑफ द प्रीवियस स्टडी. प्रीवियस स्टडी कितना रहा है हमारा, या पायलट स्टडी के थ्रू हम पता कर सकते हैं, या जनरली अगर हमें नहीं पता है तो सिंपली हम 50-50% यानी 0.5 हम कंसिडर कर सकते हैं. P की वैल्यू हम 0.5 अडॉप्ट कर सकते हैं. तो ये पॉपुलेशन प्रोपोर्शन के टर्म्स में अगर हमारे पास वैल्यू गिवन है, या कहीं पे आपको बुक में समटाइम्स द वैल्यू ऑफ जेड स्क्वायर अल्फा बाय टू गिवन एज ए फोर, फोर गिवन होगा. क्यों? समटाइम्स इट विल बी गिवन एज फोर. वाई? बिकॉज 1.96 डायरेक्टली कंसिडर एज ए टू, सो टू स्क्वायर इज फोर, तो कहीं पे लिखा होगा फोर पी क्यू अपॉन डी स्क्वायर. तो कहीं कहीं जो नॉन स्टेटिस्टिशियन लिखते हैं फोर पी क्यू अपॉन डी स्क्वायर लिख देते हैं, तो 4 भी 1.96 को, बिकॉज जेड अल्फा बाय 2 की वैल्यू जो होती है 1.96 होती है, तो 1.96 को अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 4 कर देते हैं, तो 4 पी क्यू अपॉन डी स्क्वायर भी हम कंसीडर कर लेते हैं. दिस इज द एग्जांपल ऑफ योर क्वेश्चन. इन अ पॉपुलेशन ऑफ 4000 पीपल हु वर कॉल्ड ऑफ फॉर कास्टिंग देयर वोट, 50% रिटर्न टू द पोल. एस्टिमेट द सैंपल साइज टू एस्टिमेट द प्रोपोर्शन सो दैट द मार्जिनल एरर इज 5% with 95% confidence coefficient. Z square alpha by 2 kitna hai? 1.96. Ye given hoga aapko. P ki value hamare paas given hai 0.5, but likha hua hai P is the 50% return to the pole. If P is 0.5, Q is 1 minus P, so 0.5 also. What is the D square? D is the margin of error is given 5% the error, which is you can tolerate it from population to sample. 5% aap tolerate karenge. That is your 5%, that is 0.0025. D is 0.05, so 0.025. This is about 384 samples required around 4000 people. 4000 में 384 sample की जरूरत होगी हमें इस result को adopt करने के लिए. तो इस तरह से आप sample size estimate कर सकते हैं किसी भी, जो कि एक major part है. Sample size determination one of the major part of your research survey. कितना sample होना चाहिए? Thumb rule, अगर आपको डिफिकल्टी हो रही है सिंपली, अगर आपको पता है कि पॉपुलेशन अराउंड 5000 है, 6000 है, 7000, यू कैन यूज द स्लोविंस फॉर्मूला. स्लोविंस फॉर्मूला इज अ वेरी जनरल फॉर्मूला विच एवरीवन कैन बी यूज्ड, बट सम हैज मिस यूज ऑल्सो, बट यू कैन यूज इट. स्लोविंस फॉर्मूला, कैपिटल एन अपॉन वन प्लस एन ई स्क्वायर इज द मार्जिन ऑफ एरर, एन इज द पॉपुलेशन साइज. तो सैंपल साइज इज इक्वल टू पॉपुलेशन साइज अपॉन वन प्लस पॉपुलेशन साइज इंटू मार्जिन ऑफ एरर स्क्वायर. सो स्लोविंस फॉर्मूला यूज कर सकते हैं. अगर नहीं यूज करते हैं, नहीं गिवेन है और लेकिन अंदाजा है आपको तकरीबन की 6000 है, 7000 पॉपुलेशन है, तो आपने 10-15% कंसिडर कर लीजिए. 10 ले लीजिए आप, 10% ऑफ द पॉपुलेशन कंसिडर कर लीजिए. तो ये आप इस तरह से आप सैंपल का जो साइज है इस तरह आप डिटर्मिन कर सकते हैं. देन आफ्टर दैट यू कैन इजली कम टू द पार्ट ऑफ एनालिसिस. Analysis is important because analysis is the last part of your research and it is the directly connected to your objective. मैंने ये पहले ही बताया था कि अगर आपका objective clear होगा तभी आप properly अपने questionnaire को frame कर पाएंगे. और जब आपका questionnaire properly frame होगा आपका, यानी अगर आप देखेंगे questions आपके properly frame, अगर framing properly है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव अगर क्लियर हो रहा है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम होंगे और आपको पता होगा कि हमें कौन सी टेक्निक इंप्लीमेंट करनी है और हमें हमारी व्हाट आर द मेजर फाइंडिंग्स, और इसी के बेसिस पर आप हाइपोथेसिस बनाते हैं. क्योंकि प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जब आते हैं रिसर्चर एनालिसिस करने के लिए कि हमें एनालिसिस में आई वॉन्ट टू यूज दिस टेक्निक, तो प्रॉब्लम क्या आती है जब हम पूछते हैं कि सपोज दे सेड प्लीज अप्लाई सर एनोवा, बट हम डायरेक्टली पूछते हैं व्हाट इज योर ऑब्जेक्टिव, बट एज फार एज कंसर्न मींस दे आर नॉट गिविंग देयर ऑब्जेक्टिव प्रॉपरली, अपना ऑब्जेक्टिव नहीं बता पाते, या ऐसा ऑब्जेक्टिव बताते हैं जिसमें एनोवा नहीं लग पाएगी. क्योंकि ऑब्जेक्टिव नहीं क्लियर होगा तो आपकी जो सेम है प्रॉब्लम की कौन सी टेक्निक लगेगी
ये बेसिकली ऑब्जेक्टिव पर डिपेंड होता है। तो आप ऑब्जेक्टिव क्लियर रखिए, उसी के बेसिस पर आपका क्वेश्चन आयर फ्रेम होगा, और देन कौन सी टेक्निक लगेगी ये आपके ऑब्जेक्टिव पर ही डिपेंड करता है। तो एनालिसिस पार्ट आपके ऑब्जेक्टिव पर ही डिपेंड है, और जब आपके तमाम ऑब्जेक्टिव क्लियर होगा, हाइपोथेसिस क्लियर होगी, तो रिजल्ट भी आपको बेटर मिलेगा, ज्यादा बेटर, अच्छा और ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा। और देन उसके बाद आप इजिली अपने पब्लिकेशन को यूज कर सकते हैं कोई भी टेक्निक लगा करके। और जब स्टैटिस्टिकल एनालिसिस आप यूज करते हैं, स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स यूज करते हैं, तो ज्यादा अच्छा रिजल्ट और ज्यादा अच्छे से पब्लिश होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं। क्योंकि इन द करेंट डेज वी सॉ दैट द रिव्यूअर सेड दैट प्लीज यूज द स्टैटिस्टिकल टेक्निक, प्लीज प्लीज यूज द सम कंपैरेटिव टेक्निक, यूज पी वैल्यू। सो देयर आर सम डिमांड्स ऑफ रिव्यूअर्स। सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर क्वेश्चन। सो थैंक यू एवरीवन, थैंक यू। इफ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज। यस, एनी क्वेरी सर? यस, थैंक यू सर, गुड थैंक गुड यू। इवनिंग, गुड इवनिंग सर. गुड इवनिंग सर, गुड इवनिंग। कैन यू ब्रीफली एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन एनोवा एंड एनकोवा? सर, एनालिसिस ऑफ कोवेरिएंस। तो व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन दीज एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, एनालिसिस ऑफ कोवेरिएंस, एंड वेयर दीज टू टेक्निक्स आर यूज्ड? ब्रीफ डिस्क्रिप्शन प्लीज. यस, माय क्वेश्चन इज, कैन यू ब्रीफली डिफाइन वेयर दिस एनोवा एंड एनकोवा इज यूज्ड, एंड व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस, बिकॉज दी आर सिमिलर टाइप. सर, आई एम नॉट गेटिंग योर वॉइस. सर सर यू हैव म्यूटेड योर सेल्फ. सर यू हैव म्यूटेड योर सेल्फ. जस्ट वेट। एम आई ऑडिबल? एम आई यस ऑडिबल? यस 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 यस। एम आई ऑडिबल? यस यस यस, यू आर ऑडिबल सर. यस। नाउ एनालिसिस, एनोवा, एनोवा बेसिकली यूज्ड व्हेन यू नो द टी टेस्ट। टी टेस्ट सर, टी टेस्ट। यस, हाँ यस. ओके, टी टेस्ट इज यूज्ड व्हेन यू हैव टू ग्रुप्स, मींस देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ टी टेस्ट, थ्री एप्लीकेशंस ऑफ एप्लीकेशन ऑफ टी टेस्ट। टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन, टी टेस्ट फॉर पेयर ऑफ इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट, एंड पेयर टी टेस्ट। इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट इज यूज्ड व्हेन यू हैव टू डिफरेंट पॉपुलेशंस। ओके, व्हेन यू हैव मोर देन टू ग्रुप्स ऑफ द पॉपुलेशन, आपके पास अगर दो से ज्यादा ग्रुप हैं पॉपुलेशन, तब आप एनोवा एनालिसिस ऑफ वेरिएंस यूज करेंगे। मींस एनालिसिस ऑफ वेरिएंस एनोवा इज यूज्ड टू चेक द सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन सेवरल मींस, देन वी यूज एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। ओके, जैसे सपोज करिए, अगर मैं एग्जांपल लूं कि सपोज यू वांट टू चेक द एवरेज, व्हाट इज द मींस, इफ यू हैव कंडक्ट एनी सर्वे इन योर इन एनी लोकेलिटी, एंड यू वॉन्ट टू चेक द डिफरेंट अकॉर्डिंग टू डिफरेंट एज इनकम ग्रुप। सो देर आर डिफरेंट इनकम ग्रुप्स, मे बी लो इनकम फैमिली, हाई इनकम फैमिली, एंड मिडिल इनकम फैमिली। ओके, सो यू वॉन्ट टू कंपेयर दीज, देर आर थ्री ग्रुप्स आर देयर अकॉर्डिंग टू फैमिली इनकम। ओके, मोर देन टू ग्रुप्स आर देयर, देन यू कैन अप्लाई द एनालिसिस ऑफ वेरियंस। बट एनालिसिस ऑफ वेरियंस इज दैट एनोवा यू कैन इंप्लीमेंट एनोवा व्हेन योर पॉपुलेशन इज नॉर्मल। देयर इज द ठीक है. कंडीशन, पॉपुलेशन आपकी नॉर्मल होनी चाहिए, तब आप एनालिसिस ऑफ वेरियंस यूज कर पाएंगे। ठीक है, और एनालिसिस ऑफ कोवेरियंस एनकोवा जिसको आप कह रहे हैं, टू टेस्ट द मेन एंड इंट्रैक्शन इफेक्ट ऑफ कैटेगरिकल वेरिएबल्स ऑन अ कॉन्टिन्यूअस डिपेंडेंट वेरिएबल्स, तब अच्छा, हम एनकोवा यूज करेंगे। जी, प्लीज रिपीट योर लास्ट सेंटेंस. मींस दैट इज द मेन इंटरेक्शन ऑन द मींस कैटेगरिकल वेरिएबल्स पे यूज होगा, ऑन अ कॉन्टिन्यूअस डिपेंडेंट वेरिएबल। ओके, डिपेंडेंट वेरिएबल कॉन्टिन्यूअस होगा और इसका इफेक्ट कैटेगरिकल वेरिएबल्स पे हम चेक करें। राइट राइट राइट. ठीक है जी सर, सर। ओके, थैंक ठीक. थैंक यू. यू सो मच सर।
Yes, any other Yes, questions? anyone else? Otherwise, we will end it. You can write your questions on chat box also. Okay, think, sir, I think there is no any questions. So I Okay. think, thank you very much, everyone, and thank you, sir. Sir, Okay. slide not move. Someone is, thank you, sir. Okay, Hari. Okay, thank you. Thank you, everyone, for coming to the sessions. And this was the wonderful sessions. We can understand exactly how the data is work for research. Thank you, S.K. Tiwari, Delhi Skill Intervention. Okay, thank you very much, sir. Thank you, everyone. Thank you, sir. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Thank you, Thank sir. you so Thank much. you very much. Thank you.